पीयूष जी प्लीज पिकअप द कॉल। पीयूष जी किसी ने आपको दिल से याद किया है, आपको कॉल किया है। पीयूष जी प्लीज कॉल उठाए और बात करें। पीयूष जी कोई आपसे बात करना चाहता है तो आपको कॉल लगाया है। पीयूष जी थोड़ा सा टाइम निकालकर प्लीज कॉल उठाए और बात करें। पीयूष जी प्लीज पिकअप द कॉल। पीयूष जी प्लीज कॉल उठाएं।